दुनिया के 3 सबसे बड़े एरोप्लेन जिनको देखकर आप हैरान रह जाएंगे। नंबर 3 C5 गैलेक्सी। ये अमेरिका का सबसे बड़ा मिलिट्री ट्रांसपोर्ट एयरक्राफ्ट है। इसकी लंबाई तकरीबन 75 मीटर है और 8000 किलोमीटर बगैर रुके सफर कर सकता है। इस प्लेन में एक साथ 6 हेलीकॉप्टर भी लोड किए जा सकते हैं। नंबर 2 एयरबस A380। ये दुनिया का सबसे बड़ा पैसेंजर एयरप्लेन है। इस प्लेन में तकरीबन 850 के करीब पैसेंजर सफर कर सकते हैं। इसकी लंबाई तकरीबन 73 मीटर्स है। और नंबर 1 पर है 225 मारिया। ये अब तक का बनाया गया दुनिया का सबसे बड़ा प्लेन है। इसकी लंबाई 84 मीटर और चौड़ाई 88 मीटर है। ये जहाज 2022 में यूक्रेन जंग के दरमियान तबाह हो गया, लेकिन आज भी इसे दुनिया का सबसे बड़ा एयरप्लेन कहा जाता है।